आज हमारे घर ये नया सा फल आता है। ये देखो कितना बड़ा है। आप लोगों को अगर इसका नाम पता है तो कमेंट करके बताओ। जो सही बताएगा उससे मैं पिन कर दूंगा। तो देखो टैनी भी इसका लाल लाल टपकने लगता है इसे देख के। फिर मैं इसको घर में रख के आता हूँ तो टैनी बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। ये देखो मैं इसे समझाता हूँ कि भाई ये सही नहीं है, लेकिन फिर भी ये गुस्सा होता है और घर छोड़ के जाने लगता है। तो फिर मैं इसे कहता हूँ कि चलो खिलाऊंगा, तो देखो फिर से वापस आने लगता है। वापस आकर फिर से बैठ जाता है। जैसे ही बोला खाना दूंगा तुरंत वापस आ गया। देख लो इसे, रंग बदलता है ये तो।